हाय हेलो दार्जिलिंग डे टू रे वेलकम। तो सेकेंड डे रे आमे डेरी न करिकी होटल रु 1 आवर डिस्टेंस रे गोटे जगह थिला। आमे सेठी आसी पहुँचलु दार्जिलिंग एक्सप्लोर करने को। हाँ, लामाहाट इको पार्क। ए पहाड़ ऊपर ए जंगल और ए जंगल भितर एते बड़ बड़ गछ ता सहित ए समय सब को एंजॉय करने भितर आमे तापरे बाहरिलु ए ब्यूटीफुल व्यू पॉइंट त्रिचुले इतने सुंदर व्यू पॉइंट जोटी चार चाष होता है और सब बड़ हाईएस्ट माउंटेन भी ता सहित फैमिली मानक भितर बितेई टाइम सबुठ मेमोरेबल। तापर मुझे चा बगीचा भितर को पशिगली जोटी एते सुंदर लगुला ता स्मेल। हॉर्स राइड ट्राए कली, बहुत ही मजा लगुला और डर भी लगुला। तापर बट नॉट ऑफ द लिस्ट ए व्यू को पॉइंट को एंजॉय कला आज दिन ये सारी गला।